हेलो राम राम जी, की करो आप सब। उम्मीद करूँ अच्छा वाला, स्वस्थ वाला और मस्त वाला। तो स्वागत है आप हमारे यूट्यूब चैनल विनीता कुकिंग विद व्लॉग में। बारिश हो रही होवे और घरवालों की फरमाइश ना होवे दाल बाटी चूरमारी, आज तो हो नहीं सके। तो आज मैं बना रही हूँ राजस्थान का प्रसिद्ध दाल बाटी चूरमा, जो खाने में बहुत ही लाजवाब होवे। केकर बनाए आप भी बनानी चाहो तो एक बार वो वीडियो ज़रूर देखो।